हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एंड हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू गाइस। सो मैंने ना न्यू ईयर के लिए कुछ ज्वेलरी ऑर्डर की थी, बहुत ही क्लासिक लुक देती है गाइस। सो गाइस इसका जो प्राइस है ये 430 में आया, दो तो बॉक्स मिला के। एंड मुझे तो बहुत ही पसंद है पर्सनली। आई सजेस्ट यू एवरीवन यू परचेज amazon.com से, बहुत ही अच्छा है, कोई टूटा फूटा नहीं आता है। एंड इसका जो ब्रांड का नाम है ज्वेलरी गैलेक्सी बोल के आप लोग सर्च कीजिएगा, बहुत सारा आप लोग को ढेर सारा सब कुछ चेन, ईयर रिंग सब कुछ मिल जाएगा। एंड आप लोग को कैसा लगा कमेंट कर दीजिएगा और आप लोग ज़रूर बताइए इस आउटफिट में कैसे लग रहे हो। बाय बाय गाइज।